हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे फिर से एक और नई वीडियो में। गाइज आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ एक गेमिंग कीबोर्ड के बारे में। गाइज अगर आप लोग एक गेमर हैं या फिर एक गेमर बनना चाहते हैं तो दोस्तों इसलिए इस वीडियो को फुल वॉच करना, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ सबसे चीपेस्ट और बेस्ट गेमिंग कीबोर्ड अंडर 1000 में। गाइज ये कीबोर्ड को देखने के बाद आप परचेस किए बिना रह नहीं पाएंगे। तो दोस्तों हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। दोस्तों मैं अब आप लोगों को बता देता हूँ इस गेमिंग कीबोर्ड के बारे में, क्या है इसका नाम और क्या साइज है और क्या प्राइस है और क्या कलर है और क्या लाइटिंग है। दोस्तों मैं आप लोगों को सबसे पहले बता देता हूँ इसकी साइज और प्राइस के बारे में। तो दोस्तों साइज उसका 44 बाय 13.5 बाय 3.5 सेंटीमीटर है। और दोस्तों इसकी प्राइस की बात करें तो दोस्तों इसकी प्राइस आपको इस वीडियो के लास्ट में ही देखने को मिलेगी। और इसकी कैपेबिलिटी की बात करें, ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो विंडोज 7, 8 और 10 है दोस्तों। और इसकी स्पेशल फीचर की बात करें तो बैक लाइटिंग एंड मल्टीपल लाइटिंग और 3 LED के साथ आप लोगों को देखने को मिलेगा। दोस्तों मैं अगर इस गेमिंग कीबोर्ड की बॉडी की बात करूं तो मेटल पैनल है, और इसकी वेट की बात करूं तो 696 ग्राम है। तो दोस्तों मैं और इसकी केस की बात करूं तो 26 केस फॉर फास्ट एक्यूरेट गेम रिस्पॉन्स डबल इंजेक्शन की कैप से। दोस्तों मैं शॉर्टकट में कहूँ तो सबसे चीपेस्ट और बेस्ट गेमिंग कीबोर्ड है। दोस्तों अगर आप लोग अभी शुरू किए हैं गेमर बनना और दोस्तों आपका बजट कम है तो मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आप इस कीबोर्ड को जरूर परचेस करें। तो दोस्तों ये कीबोर्ड आप लोगों को कैसे लगा और ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी आप लोग जरूर बताएं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। और हाँ दोस्तों, और इसकी प्राइस की मैं बात करूँ तो इसकी प्राइस आप लोगों को अंडर 1000 में ही आप लोगों को मिल जाएगा। और हमारे लिंक से अगर आप लोग परचेस करते हैं तो आप लोगों को डिस्काउंट भी मिल जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और कीबोर्ड अच्छा लगा हो तो परचेस जरूर करें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।